हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी सीक्रेट्स। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बड़ा ही डिफरेंट सा उपटन जो बहुत ही डिफरेंट है, बिल्कुल हट के है, जिसमें ना तो बेसन डलता है, ना ही कोई हल्दी डलती है, ना ही कोई इस किस्म की और चीज़ डलती है। ये बिल्कुल डिफरेंट है और गर्मियों में आपकी स्किन के लिए बहुत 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 अच्छा है। सो फ्रेंड्स, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करते क्योंकि मुझे पता है लोग ज़्यादा लंबी लंबी वीडियोस नहीं देखते, इवन मैं खुद नहीं देखती। तो अपनी वीडियो जो है वो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए आपको चाहिए ऑरेंज। ओके, ऑरेंजेस कितने सारे? बहुत सारे। जब सब घर वाले ऑरेंजेस खा के फारिग हो जाएं तो जितने भी उसके पील हैं आपने उनको रख लेना है अपने पास प्रिजर्व करके, ठीक है। और उसके बाद आपको चाहिए लेमन, ऑरेंज और लेमन, ठीक है। लेमन भी आपको काफ़ी सारे चाहिए, इनके भी आपने पील उतार लेने हैं, ठीक है। लेमन को पील ऑफ कर लें और इनके जितने भी छिलके हैं उनको धूप में सुखा लें, ठीक है। मैंने यहाँ पर जो है वो ऑरेंज और लेमन को पील करके इन दोनों के छिलके इस तरह से उतार लिए हैं, ठीक है। अब मैं इन छिलकों को तकरीबन 2 से 3 दिन के लिए धूप में रख दूंगी। जब ये बिल्कुल ड्राई हो जाएंगे तो फिर इनसे हम एक बड़ा ही अच्छा उपटन बनाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये आपने इस तरह से ऑरेंजेस के भी पील और लेमन के पील लेकर इनको आपने अच्छी तरह से ड्राई कर लेना है और उसके बाद आपने ड्राई करके इसको ब्लेंडर में ब्लेंड करके पाउडर बना लेना है। बिल्कुल इसको पाउडर फॉर्म में ले आना है। सो फ्रेंड्स, इट्स बीन ड्राइड कम्प्लीटली, यू कैन सी बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं एकदम। इस तरह से, ठीक है। अब इनको मैं ब्लेंडर में ब्लेंड कर लूँगी और बिल्कुल इनका पाउडर बना लूँगी। सो फ्रेंड्स, आफ्टर ब्लेंडिंग ये देखें बिल्कुल पाउडर बन गया, ठीक है। ये बन गई है उपटन फ्रॉम ऑरेंज एंड लेमन पील, ठीक है। मैंने लेमन और ऑरेंज के पील्स को ड्राई करके उसमें जस्ट उसको ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड किया और उसके बाद ये फॉर्म आ गई बिल्कुल पाउडर, ठीक है। अगर आपके पास हुस्न यूसुफ हो तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं, बहुत अच्छा है, बहुत बेस्ट है। लेकिन क्योंकि मैं यहाँ पे बहरीन में परचेज़ नहीं कर सकती, यहाँ पे मिलता नहीं है, तो इसलिए वो ऐड नहीं किया मैंने। लेकिन अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी हो इन पाकिस्तान तो एवरी हर्ब इज़ अवेलेबल। तो अगर आपके पास है तो ज़रूर इसमें डालकर, ठीक है। या अगर नहीं भी है तो आप किसी भी हर्बल शॉप से हुस्न यूसुफ के नाम से लेकर वो भी इसमें थोड़ा सा ऐड कर लें, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अब इसमें जो ऐड करना है वो है, जब आपके पास उपटन आ जाएगा तो व्हाट यू नीड टू डू इज़, ये एक बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट है और बिल्कुल डिफरेंट उपटन है गाइस। आपने इससे पहले ये वाला उपटन यूज़ नहीं किया। ये बेस्ट उपटन है और ये आपकी स्किन पे, क्योंकि योर स्किन नीड विटामिन सी, तो ये विटामिन सी रिच्ड है ये वाला उपटन, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा विटामिन सी मिलने वाला है, आपकी स्किन को, आपकी स्किन रिपेयर कर देगा ये, बिल्कुल इवन स्किन टोन हो जाएगी, आपकी पिगमेंटेशन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आपकी स्किन बहुत ग्लोइंग हो जाएगी और बिल्कुल शाइनी ग्लोइंग और बहुत प्यारी से आपकी स्किन हो जाएगी ये उपटन यूज़ करने के बाद। ये आपको करना क्या है, वीक में 3 टाइम्स कर लें तो भी ठीक है, डेली बेसिस पे यूज़ कर लें तो भी ठीक है, बिकॉज़ ये नेचुरल रेमेडीज से प्रिपेयर्ड है तो इसका कोई नुकसान तो होने नहीं वाला, ठीक है। तो आप इसको इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेट मी शो यू द पेस्ट। ये इस तरह से बनेगा, ऐसे, ठीक है। इस
तरह से आपको इसको अपनी स्किन पे अप्लाई कर लेना है थिक लेयर में। ऐसे बिल्कुल इवन सा लगेगा ये पाउडर। आपको कोशिश करनी है मैक्सिमम आप इसको पाउडर फॉर्म में लेके आएँ, अच्छी तरह से जो आपके ऑरेंज पील हैं उनको अच्छी तरह से ब्लेंडर में ब्लेंड करें। और उपटन होता ही इस तरह से है, ठीक है, बिल्कुल एक स्मूथ पेस्ट, तो वो लगता नहीं है बेसन की तरह, ठीक है। ग्राम फ्लोर तो नहीं है ये, क्योंकि ये ग्रैन्यूल्स हैं छोटे छोटे ऑरेंज और लेमन पील के, तो ये इसी तरह से अप्लाई होगा, ठीक है। तो ये आपको मैंने दे दिया एनरिच्ड विटामिन सी फॉर्मूला, ठीक है, जो आपको अप्लाई करना है थ्राइस इन अ वीक ऑन योर फेस। और यू कैन ऑल्सो यूज़ इट ऑन डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं तो भी बेस्ट है, और अगर आप वीक में 3 टाइम्स यूज़ करते हैं तो भी अच्छा है। लेकिन इसको अप्लाई ज़रूर करना है, बिकॉज ये बहुत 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 अच्छा उपटन है, और इसको लगाने के बाद यू विल रियली फील द फ्रेशनेस एंड अ न्यू स्किन ऑफ योर फेस। तो आई प्रॉमिस कि ये इट रियली वर्क्स, बिकॉज मैंने ये ख़ुद यूज़ किया है। मैं आपको वो रेमेडीज़ बताती ही नहीं हूँ जो मैंने खुद यूज़ नहीं की, हमेशा वही बताती हूँ जो मैंने खुद एक्सपीरियंस की हैं, और लाइव बनाती हूँ। को बीच में कुछ चीज़ें, जैसे कि दूध गिरा हुआ है तो गिरा हुआ है, तो चीज़ें भी गिरती हैं, और एकदम लाइव है, मतलब इट्स टोटली प्योर। मैं जो बनाती हूँ, जो भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करती हूँ, वो ऑन द स्पॉट ऐड करती हूँ, और फिर आपको एप्लीकेशन दिखाती हूँ। let it get dry for 20 minutes, 20 to 25, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये आप ज़रूर अपने फेस पे अप्लाई करें, और मुझे कमेंट ज़रूर करें कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी है, और ये उपटन आपके फेस पे इसने कैसे इफ़ेक्ट किया है। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 मेरी वीडियो लाइक करें, एक लाइक करने से कुछ नहीं जाता, और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे से आगे मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस और अच्छी अच्छी रेमेडीज़ आपको मिलते रहें, और हो सके तो शेयर भी कर दें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठाएं।